ये फाल्कन पक्षी 14 घंटे के लंबे सफर पर निकलने वाले हैं, लेकिन इस सफर में वो कुछ देख नहीं पाएंगे और अगर ऐसा ना करें तो उनकी जान भी जा सकती है। सुनने में ये किसी टॉर्चर जैसा लगता है, लेकिन असल में ये उनकी सुरक्षा के लिए होता है। हर सर्दियों में दुबई से हजारों ट्रेंड फाल्कन शिकार और रेसिंग के लिए सेंट्रल एशिया ले जाए जाते हैं। लेकिन यहाँ एक बड़ी समस्या है, फाल्कन की नजर इंसानों से 8 गुना ज्यादा तेज होती है और जब उन्हें भीड़ भाड़ वाले एयरक्राफ्ट के अंदर रखा जाता है तो वहाँ का शोर और अफरा तफरी उन्हें बुरी तरह डरा सकती है। ये डर इतना ज्यादा होता है कि उनका दिल तक रुक सकता है। इसीलिए उनके हैंडलर्स उनके सिर पर एक छोटा सा लेदर हुड पहना देते हैं ताकि वो शांत रहें और इस पूरे 14 घंटे के सफर में सुरक्षित जिंदा रह सके।